विमान अवतरण बेले मुंड काम कलानी पायलटकर भूल रनवे रे अवतरण कला अफगान विमान भयर डरुथिले यात्री उड़ीगला विमान। दिल्लीर आईजीआई विमान बंदर रे एक बड़ दुर्घटना टली जाइए। दिल्लीर आईजीआई विमान बंदर रे पायलट भूल बसतः विमानटी को उड़ान पाई व्यवहृत रनवे रे अवतरण कराई देथिले। दिल्लीर आईजीआई विमान बंदर एरियाना अफगान फ्लाइट्स एक विमान भूल रनवे रे अवतरण करिछि। पायलट निजर भूल स्वीकार न करी आईएलएस सिस्टम एवं दिल्लीर पानीपाग दुर्बल दृश्यता को दायी करिसेंती। बेसामरिक विमान चलाचल महानिर्देशक एही घटनार तदंत निर्देश देइछंती। तेबे रविवार अपराह्न दिल्लीर इंदिरा गांधी अंतर्जातीय विमान बंदर रे अफगानिस्तान एक विमान भूल रनवे रे अवतरण करने समय एक घटना घटी। विमान ट्राफिक नियंत्रण सूत्र कहिछि जे यह एक अत्यंत विपदपूर्ण परिस्थिति होइथांता। वर्तमान यह मामलार तदंत आरंभ होइछि। काबुल दिल्ली आसुथुवा विमान बंदर FG311 को रनवे 29L रे अवतरण करिया पई एयर ट्राफिक कंट्रोल अनुमति देथिला। यह सत्ते विमानटी रनवे 29R रे अवतरण कला जहां उड़ान पाई निर्देश करा जायथिला। सौभाग्यवशतः से समय 29R कौन विमान उड़ान पर प्रस्तुत होउनथला। फल बड़ घटना टली जाइछि। एही घटनाटी दिल्लीर इंदिरा गांधी अंतर्जातीय विमान बंदर रे नवेम्बर 23 तारिख दिन 12:30 घटिथिला। एही अप्रत्याशित अवतरण अनेक प्रश्न उठाइछि। पायलट कौन दिग भ्रमर शिकार होइथिले ना पुणी थरे जीपीएस बुकिंग समस्या देखा देइथिला। एही समस्त संभावनार तदंत पाई डीजीसीए तुरंत निर्देश जारी करिछि। ब्यूरो रिपोर्ट, बिराजा न्यूज।